वैद्य करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, आपके द्वारा ही प्रश्न पूछे जाते हैं, आपके द्वारा ही फ़ोन किए जाते हैं। जब ज़्यादा तरफ से एक किस्म के फ़ोन आते हैं तो उसके लिए फिर हम वीडियो बनाते हैं। देखिए, आज के जो सवाल हैं, आज के जो फ़ोन आए हैं वो खांसी के बारे में है। खांसी सूखी के बारे में है। सूखी खांसी के लिए क्या किया जाए जो आसान हो, घरेलू हो और जिससे आसानी से ठीक हो जाए खांसी। देखिए, इसके लिए मैं जो बता रहा हूँ आपको, 2-3 चीज़ें बताऊँगा। इसमें से जो आपको अच्छा लगे, जो जल्दी हो सके वो कर सकते हैं। गांठें हल्दी की ले लीजिए 5-4। गांठों को तोड़ के तवे पर भूनकर पीस लें। फिर उसमें से लगभग 3-3 ग्राम प्रातः और सायं पानी से लें तो इससे सूखी खांसी ठीक हो जाती है। काली मिर्च लगभग 5 ग्राम, पिपली 10 ग्राम, अनारदाना 20 ग्राम को पीसकर गुड़ मिलाकर चने बराबर गोलियां बना छाया में सुखाकर एक एक गोली दिन में 2-3 बार चूसें। आपकी जो इच्छा हो वही आप बना के प्रयोग कर सकते हैं। अगर ये भी नहीं करना है कोई तो गोले का तेल लगभग 3-3 ग्राम दिन में 3 बार, मतलब नारियल का तेल दिन में 3 बार 1 सप्ताह लगातार पीने से काली खांसी ठीक हो जाती है। काली खांसी हो तो वो इससे ठीक हो जाती है। और वैसे सूखी खांसी है तो मैंने 2 पहले बताए हैं, और काली खांसी है तो गोले के तेल से ठीक हो जाती है। आपको 3 प्रयोग बताए गए हैं, जो अच्छा लगे कर लीजिए। जैसी आपको काली खांसी हो, सूखी खांसी हो, सूखी खांसी के लिए है ये, बलगमी के लिए नहीं है, तो आप इनका प्रयोग करके इनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। मेरे चैनल वैद्य करनाल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना ना भूलें। हो सकता है किसी ज़रूरतमंद का बहुत फ़ायदा हो जाए। धन्यवाद।